चलिए गाइज, हम जानते हैं आज पीटीओ के बारे में। देखिए ये पीटीओ पंप और पीटीओ गियर यहाँ पे है जो कि गियर बॉक्स में फिट रहते हैं। एक्चुअली इस व्हीकल में गियर बॉक्स का वर्क हमने किया था क्योंकि इसकी काउंटर शाफ्ट की जो बेरिंग होती है वो टूट गई थी, तो हमने रिपेयर करके डाल दिया। उसके बाद जब हम पीटीओ को असेंबल अटैच किया गियर बॉक्स के साथ, तो हमारी एक गियर बॉक्स में अलग तरीके की साउंड है, किरकिर किरकिर टाइप की। तो चलिए हम इसे डिसमेंटल करते हैं और देखते हैं कि ये क्यों इसमें साउंड आ रही है। क्योंकि गियर बॉक्स जो है वो कम्प्लीटली बिल्कुल सही तरीक़ा से हमने फिट किया था, और इसे जब मैं इसे बाईपास करता हूँ तो वो साउंड ख़त्म हो जाती है, और जब मैं पीटीओ लगाता हूँ तो वो साउंड आनी शुरू हो जाती है। तो चलिए हम इसे डिसमेंटल करते हैं। इसमें दो तरह की गियर होते हैं फ्रेंड्स, एक ड्राइव गियर होती हैं, ड्राइव गियर और ड्राइव पिनियन। इसके साथ में देखिए ड्राइव पिनियन ऊपर की तरफ है और इसके अंदर एक इंगेजिंग गियर है। तो चलिए अब हम इसे देखते हैं डिसमेंटल करके कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हमारी एक एबनॉर्मल साउंड जो है वो आ रही थी। जब स्क्रू ड्राइवर से हम इसकी गैप में डालेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ये अलग हो जाती है। चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए ये पार्टिकल्स इसके अंदर से मिले हैं। देखिए ये वाली जो पार्टिकल्स है ये इसके अंदर मिले हैं जिसकी वजह से ये साउंड आ रही थी। ये बेरिंग की नेट की है, और ये हमारी इंगेजिंग गियर है जो कि एक लीवर के थ्रू ये इंगेज होती है। देखिए ये पार्टिकल्स थी इसके अंदर जिसकी वजह से ये फॉरवर्ड या रिवर्स करने से ये साउंड आती थी। ये हमारी ड्राइव पिनियन और ड्राइव गियर है जो कि बिल्कुल ही सही है। इसको रोटेट करके हम देख लेते हैं और इसे हम चलिए अब वॉश करेंगे। अगर इसमें साउंड है तो इसे डिसमेंटल करेंगे, और नहीं है तो इसे ऐसे ही छोड़ के वॉश करेंगे हम। चलिए अब हम इसे अच्छी तरीके से डीजल से हम वॉश कर लेते हैं और इसे रोटेट करके चेक कर लेंगे। अगर ये फ्रीली रोटेट हो रही है तो इसे हम डिसमेंटल नहीं करेंगे। चलिए अब हम असेंबल करते हैं फ्रेंड्स। क्लीन करने के बाद यहाँ पे थोड़ी सी ऑयल डाल देंगे कॉलर में, और देखिए जो ब्रास की आप देख रहे हैं ये लीवर, इससे हमारी जो इंगेजिंग गियर है ये अप डाउन होती है, और ये इंगेज होती है और डिसंगेज होती है। तो चलिए अब हम इसे डाल के चेक कर लेते हैं। ये फ्री मूवमेंट है इसमें, ये क्लच को प्रेस करके किया जाता है फ्रेंड्स हमारी इंगेज और डिसंगेज। चलिए हम इसे यहाँ से डाल लेते हैं, और इसकी हम जो लीवर है उसे हम अच्छी तरीक़े से उसकी ग्रूव में बिठा लेंगे। जब ये हमारी बैठ जाएगी तो हम उसे चेक कर लेंगे अप डाउन ये हो रही है कि नहीं स्मूथली। देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पे स्मूथली जो है ये अप डाउन हो रही है। इसी से ये इंगेज और डिसंगेज होती है यहाँ पे, जो कि हमारी ड्राइव गियर की जो पिनियन है ये ऑल टाइम रोटेट होते रहती है। जब हमारी व्हीकल को हम स्टार्ट करते हैं, जब क्लच प्रेस करते हैं तो वो रोटेट नहीं होती है। चलिए अब हमने इसे चेक कर लिया है। अब ऊपर की पार्ट को हम डालेंगे। तो इससे पहले फ्रेंड्स देखिए कि इसमें गैस्केट जो है हमारी जगह जगह पे कट गए हैं, तो हम यहाँ पे पेस्ट यूज़ कर लेंगे क्योंकि हमारे पास गैस्केट ये अवेलेबल नहीं है। तो हम यहाँ पे पेस्ट डाल लेते हैं, और इसकी जो आधी पार्ट है वो ऊपर वाली कवर में लगे हुए हैं। तो गैस्केट पेस्ट डालने के बाद ये ईजिली जो है वो आसानी से यहाँ पे बैठ जाएगी, और ये पेस्ट जो है वो जो कटे हुए पार्ट है उसको रिकवर कर लेगी। चलिए अच्छी तरीके से हम यहाँ से पेस्ट लगा लेते हैं, क्योंकि ये साइड पे जो है हमारी अवेलेबल नहीं थी इसकी पैकिंग, तो हमने पेस्ट यूज़ किया है। पर अगर पैकिंग रहती तो हमें इसे ग्रीस यूज़ करना है, पेस्ट नहीं। चलिए हम इसे अच्छी तरीक़े से बिठा लेंगे, और हम इसकी जो ऊपर की पार्ट है ये हम यहाँ पे आसानी से डाल लेंगे फ्रेंड्स। चलिए इस जगह से डालने के बाद हम हल्की हल्की इसे किसी तरीक़े से दबाएंगे, और ये ईजिली अपनी पोजीशन पे बैठ जाएगी। ये पोजीशन पे बैठने के बाद हमें इसे नट बोल्ट जो है इसकी टाइट कर लेनी है। टाइट करने के बाद हमें इसे चेक करनी है कि किस तरीके से ये फंक्शन कर रही है। तो चलिए अब हम ये बिल्कुल ही स्मूथली फंक्शन करनी चाहिए, और ये मैं आपको दिखाऊंगा इसमें कि ये कैसे स्मूथली फंक्शन कर रही है। चलिए हम इसे बिठा लेते हैं, और चलिए हम जब गियर को रोटेट करेंगे यहाँ से हम इंगेज कर लेते हैं। देखिए ड्राइव हमारी ट्रांसमिट हो गई है ऊपर की तरफ। जब हम लीवर को अप करेंगे तो ये इंगेज हो जाएगी, और डाउन करेंगे तो डिसंगेज हो जाएगी। तो इससे हमारी ये बिल्कुल ही सही तरीके से वर्क कर रही है। इस पिनियन में फ्रेंड्स किसी तरह का प्ले नहीं होना चाहिए। अगर प्ले भी अगर होगी तो वो साउंड करेगी गियर बॉक्स में, तो ऐसा आपको फील होगा कि गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है लगेगा। तो चलिए हमने इसे असेंबल कर लिया है। चलिए फिर इंगेज करके मैं दिखा देता हूँ। देखिए इंगेज होने के बाद ड्राइव जो है वो ट्रांसमिट हो गई है पंप को,
यहाँ पे पंप फिट होते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इस जगह पे भी हम यहाँ पे कपलिंग डाल लेते हैं जो कि पंप को ड्राइव देती है। यहाँ से पंप को कनेक्ट हो जाती है ये कपलिंग, और यहाँ पे हम पेस्ट लगा लेते हैं और ऊपर आसानी से पंप को डालेंगे और इंगेज करके थोड़ी सी हम रोटेट करेंगे तो वो पंप ऑटोमेटिकली अपनी पोजीशन पे चली जाएगी। चलिए देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस जगह पे अभी बैठी नहीं है, जब हम इसे रोटेट करेंगे तो ये इजीली बैठ जाएगी। ये क्या है, इंगेज करने के बाद आसानी से बैठ जाती है। देखिए बैठ गया फ्रेंड्स। हमारी जो पीटीओ की वर्क थी वो ऑलमोस्ट फिनिश हो चुकी है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और किसी तरह की कमेंट्स है तो कमेंट्स कर सकते हैं। थैंक यू।